आज आपको सिंगल फेज हाउस वायरिंग डायग्राम डैश डीबी बोर्ड वायरिंग के कनेक्शन के बारे में आपको बताएंगे। न्यूट्रल एंड फेज एंड न्यूट्रल ये फर्स्ट ऑफ ऑल एनर्जी मीटर में कनेक्ट होगा। फिर एनर्जी मीटर से फेज आपको डीबी बॉक्स में यहाँ कनेक्ट होगा इनपुट में, और न्यूट्रल एनर्जी मीटर से न्यूट्रल इस प्रकार होते हुए यहाँ कनेक्ट होगा। उसके बाद फेज एमसीबी से आरसीबी में कनेक्ट होगा। फिर एमसीबी से न्यूट्रल जो है आपको आरसीबी में इनपुट में कनेक्ट होगा। उसके बाद आरसीबी से फेज आपको ये सिंगल पोल एमसीबी ब्रेकर है, 1 2 3 4 5, इसमें शार्ट इनपुट में शार्ट कर देंगे। इनकमिंग जो पोर्शन है उसमें शार्ट कर देंगे और आरसीबी से आउटगोइंग न्यूट्रल आपको न्यूट्रल लिंक में कनेक्ट कर देंगे। ये न्यूट्रल लिंक है। उसके बाद सिंगल पोल एमसीबी का फर्स्ट इसको ले जाएंगे स्विच बोर्ड इंक्लूडिंग रेगुलेटर के इस स्विच में, और ये स्विच तीनों को शॉर्ट कर देंगे। और ये इस स्विच का आउटपुट जो है रेगुलेटर के एक टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे, और रेगुलेटर का दूसरा टर्मिनल आपको फैन के पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। पुनः इस स्विच से फेज का आउटपुट जो फेज है आपको इसमें बल्ब में दे देंगे, लाइट पॉइंट में दे देंगे। और ये जो स्विच है सॉकेट के लिए स्विच सॉकेट कंबाइन, ये जो आउटपुट फेज है ये आपको इस टर्मिनल एल से कनेक्ट कर देंगे। फिर सॉकेट का न्यूट्रल पॉइंट आपको इस न्यूट्रल लिंक से कनेक्ट कर देंगे, और फिर इस न्यूट्रल पॉइंट से आपको एक बल्ब को दे देंगे, और बल्ब से आपको फैन पॉइंट दे देंगे। इस प्रकार बल्ब पॉइंट और फैन पॉइंट का और स्विच बोर्ड का कनेक्शन हो गया। उसके बाद ये सिंगल पोल एमसीबी को दूसरा सिंगल पोल एमसीबी आपको ये फेज जो है आउटपुट जो फेज है आपको इस पावर प्लग के सॉकेट के स्विच से होते हुए इस पॉइंट से एल पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। फिर सिंगल पोल एमसीबी का आउटपुट तीसरे सिंगल पोल एमसीबी का तीसरा जो आउटपुट है वो आपको इस पावर प्लग के एल पॉइंट से स्विच से होते हुए कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद चौथा नंबर का जो सिंगल पोल एमसीबी है इसको ले जाएंगे आप सीधा, ये आपको मोटर स्टार्टर के टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। फिर मोटर स्टार्टर का आउटपुट जो फेज टर्मिनल है उसको आपको मोटर में दे देंगे, और फिर ये न्यूट्रल जो है आपको मोटर में दे देंगे। ये न्यूट्रल जो है आपको न्यूट्रल लिंक से ले जाएंगे। न्यूट्रल लिंक से आपको मोटर के लिए आप मोटर स्टार्टर के लिए कर देंगे, और मोटर का आउटपुट जो न्यूट्रल पॉइंट है ये मोटर से कनेक्ट कर देंगे।
उसके बाद न्यूट्रल लिंक से एक वायर जो है कनेक्ट कर देंगे ये पावर प्लग का न्यूट्रल पॉइंट से, और न्यूट्रल लिंक से ही दूसरा वायर जो है आपको पावर प्लग के इस पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। और ये आरसीबी का न्यूट्रल पॉइंट जो है इन न्यूट्रल पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। अब ये अर्थिंग पॉइंट लिंक है, ये अर्थिंग है। इस पॉइंट को आपको जो है ये आपको इस सॉकेट में कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद ये अर्थिंग पॉइंट से एक वायर ये ले जाएंगे जो मोटर के बॉडी और स्टार्टर के बॉडी से कनेक्ट कर देंगे। फिर अर्थिंग पॉइंट से दूसरा वायर ले जाएंगे जो आपको ये पावर प्लग के इस पॉइंट से और इस पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। इस प्रकार से हम सिंगल फेज हाउस वायरिंग डायग्राम डीबी बोर्ड वायरिंग कनेक्शन जो है, जो इस फिगर में दिखलाया गया है, इस प्रकार से इसको कनेक्शन करते हैं। इस प्रकार से कनेक्शन करते हैं। ये पूरा सिंगल पोल एमसीबी ब्रेकर 1 2 3 4 5, ये आरसीबी है, ये एमसीबी है, ये एनर्जी मीटर है, एल लाइन है, एल न्यूट्रल है आपका। ये जो है पावर प्लग सॉकेट है विथ स्विच कंबाइन, एंड ये अर्थिंग पॉइंट है, ये मोटर है, ये मोटर स्टार्टर है, ये फैन पॉइंट है, ये बल्ब पॉइंट है। इस प्रकार से इस डायग्राम के हिसाब से हम जो है आपको सिंगल फेज हाउस वायरिंग डायग्राम डीबी बोर्ड वायरिंग का इस प्रकार से करते हैं, जिसमें आरसीबी इंक्लूडेड है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको लाइन और न्यूट्रल जो है मीटर में लाएंगे, एनर्जी मीटर में लाएंगे, एनर्जी मीटर से एमसीबी में लाएंगे, एमसीबी से आरसीसीबी में, और आरसीसीबी में फेज जो है आपको सिंगल पोल एमसीबी में ले जाएंगे, और न्यूट्रल को आपको न्यूट्रल लिंक में ले जाएंगे, और आपको सिंगल पोल एमसीबी से एक एमसीबी का आउटपुट टर्मिनल को हम ले जाएंगे यहाँ स्विच में, और स्विच को ये इनकमिंग को शॉर्ट कर देंगे और इसके आउटपुट को रेगुलेटर से कनेक्ट कर देंगे। इसके दूसरे स्विच के आउटपुट को हम बल्ब में लगा देंगे, बल्ब के पॉइंट लगा देंगे, और ये स्विच को जो है हम सॉकेट के लाइन पॉइंट पे ज्वाइन कर देंगे। और न्यूट्रल, यहाँ से न्यूट्रल ले जाएंगे जो कि आपको इस सॉकेट पॉइंट में न्यूट्रल दे दिया, फिर यहाँ से आपको बल्ब और फैन को दे दिया। उसके बाद न्यूट्रल से एक दूसरा टर्मिनल ले जाएंगे जो पावर प्लग के न्यूट्रल पॉइंट ले जाएंगे, और न्यूट्रल पॉइंट से न्यूट्रल जो है एक पावर प्लग के न्यूट्रल पॉइंट ले जाएंगे। और आपका एक न्यूट्रल पॉइंट आपको जो है मोटर के स्टार्टर में ले जाएंगे, और मोटर स्टार्टर के आउटपुट को मोटर में लगा देंगे। इस प्रकार से हम आपको सिंगल फेज हाउस वायरिंग डायग्राम डीबी बोर्ड वायरिंग इस प्रकार से हम करते हैं, जो हम आपको फिगर के थ्रू आपको दिखला रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, नहीं तो डिसलाइक कीजिए और कमेंट लिखिए। ये रेगुलेटर है, ये स्विच है, ये सॉकेट है, ये मोटर स्टार्टर है, ये मोटर है, ये बल्ब पॉइंट, ये फैन पॉइंट, ये पावर प्लग स्विच एंड सॉकेट है, ये दोनों। ये जो है सिंगल पोल एमसीबी है, 1 2 3 4 5, ये आरसीसीबी है, ये एमसीबी है, ये एनर्जी मीटर है।
ये न्यूट्रल पॉइंट है, ये अर्थिंग पॉइंट है। दैट इज ऑल। थैंक यू।